हर कम्युनिटी का अपना एक तीर्थ स्थान होता है। जैसे सिखों के लिए हरमंदिर साहब, सनातन के लिए केदारनाथ, मुस्लिम के लिए मक्का मदीना। वैसे ही हम राइडर्स का भी एक तीर्थ स्थान होता है जिसका नाम है लद्दाख। और इसी तीर्थ की यात्रा हम बहुत जल्द शुरू करने वाले हैं। और इस यात्रा की झलकियां देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना। और जल्द ही आपको मिलेंगे लद्दाख के नए एडवेंचर ट्रिप पे।